कार्टून पॉइंट से पहचान गए ना? हाँ ठीक है। सर ये क्या हुआ यहाँ पे? हम गश्ती से गुजर रहे थे, बैंक के सायरन की आवाज़ सुन करके हम रुक गए जो है। क्या हुआ यहाँ पे? लग रहा है कि शॉर्ट सर्किट से जो है आवाज़ कर रहा है। उसके बाद में हम वरीय पदाधिकारियों को सूचित कर दिए हैं। बैंक वाले लोग जो है उनका स्टाफ भी आए हैं जो है। क्या बैंक का सायरन आवाज़ कर रहा है? हाँ, बैंक का सायरन। कौन सा बैंक है? इलाहाबाद बैंक। हम गश्ती में थे जो है, गश्ती में गुजर रहे थे इस रोड से जो है, बैंक का सायरन की आवाज़ पर हम रुक गए। रुकने के बाद में निरीक्षण किए, चारों ओर ताला बंद था, गेट का ताला। उसके बाद में वरीय पदाधिकारी को सूचित किए। सूचित करने के बाद में आसपास के लोगों से जो है मैनेजर साहब का फ़ोन नंबर जो है इकट्ठा किया, लेकिन स्विच ऑफ नहीं था। किस कारण से स्विच ऑफ था मुझे मालूम नहीं है। कितनी देर तक ये बैंक का सायरन बजा है सर? करीब 2 घंटा हो गया।